अभी रात का 12:45 हो चुका है अभी। और यहाँ पे देख सकते हैं टायर जो यहाँ से निकल गया, इसका रिसोलिंग जो। अभी इसको चेंज कर देगा, कहीं ये ब्लास्ट ना हो जाए। 2 ट्रिप भी नहीं हुआ अच्छा से, इसका लाइफ भी ख़त्म हो गया। अभी साउंड आ रहा है ना, आवाज़ कर रहा है टक टक करके। अभी ठंड भी थोड़ा है, थोड़ा थोड़ा ठंड भी लग रहा है। अभी जैक उठाया जाएगा। चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा है, कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा है। जंगल की ओर पे यहाँ पे देख सकता है मेरा यहाँ पे हेल्पर, मेरा दोस्त, जो भी बोलो, काम का बंदा है। देखो, देख सकते हैं आप लोग। गुटका यहाँ पर जाते हैं। आगे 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 तो यो उठा के उधर टाइट मोले का उठा टाइट लागू। अच्छा से फंसा ना, नहीं तो स्लिप होगा। देखो, टायर का नट ढीला करके हो चुका है। अभी टायर को आउट करेंगे। चल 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 चल, लगा लगा। लगा लगा लगा, फंसा फंसा, जल्दी फंसा। जिग पेड़ से घुसा घुसा। बस बस, ले ले ले, बोल्टू फंसाओ, बोल्टू फंसाओ। पूरा चक्कर लगा दिया। चल, फाइनली अभी टायर चेंज करके हो गया। अभी जहाँ में जैक डाउन किया जा रहा है, यहाँ पे इस पर टायर भी लटका दिया। अभी जो टायर रिजेक्ट हो गया था उसको भी लटका दिया मैंने। घुमा घुमाओ घुमा, अब तो घूमते नहीं है। आओ ओके। चलो भाई, यहाँ पे हो चुका है अभी टायर चेंज हम लोग का। देखो मच्छी का पानी कैसे लीक हो रहा है यहाँ से, मच्छी का पानी गिर रहा है यहाँ पे। वैसे ये टायर भी तकला हो चुका है। ये भी रिसोलिंग का भी लाइक का नहीं है। चलो छोटू, इसको भी डाल देना। चलो चलो, इसको डाल दो। अभी 1:09 हो गया अभी टायर चेंज करके। अरुणाचल एक्सप्रेस।